तुम्ही धरा हो तुम्ही गगन हो कि बहता हु आसा नीर हो तुम ना जाने कितनी विरास्ते समेटे हमारी धरोहर हमारी जागीर हो तुम्ही धरा हो तुम्ही गगन हो और अगली पंक्ती जो है मैं उस तजर्बे को समर्पित करना चाहता हूँ मेरी मा साथ वर्ष की आईउ में भी मेरी तरफ देखते वे हसते वे जो कड़ी में हल्दी डालती है वो आज तक न एक ग्राम जादा हुई ना आज तक एक ग्राम कम हुई मैं उस तजर्बे को समर्पित करना चाहता हूँ मैं फड़ता हूँ युही आशीश बनाए रखना युही आशीश बनाए रखना सैयम तुमारा जैसे धीर हो तुम तुमी धरा हो तुमी गगन हो कि बेहता हूँ आसा नीर हो तुम उंगली पकड चलना सिखाया तुमने पहला निवाला भी तो खिलाया तुमने उंगली पकड चलना सिखाया तुमने अरे पहला निवाला भी तो खिलाया तुमने ना जाने कितनी दुश्वारियां सही है तब जाके हमको पढ़ाया तुमने और अंतिम बंद पे आपकी दाज चाहता हूँ है तीन लोकों की ये जो दौलत है तीन लोकों की जितनी दौलत मिलके भी ना जो जीत पाए के प्यार इतना बेपना लुटाया तुमने मोहबत की ये सोगाते ही तो शोहरत बढ़ाती है मोहबत की ये सोगाते ही तो शोहरत बढ़ाती है दुआ बन कर हमारे फन किये बरकत बढ़ाती हैं दिला देना मुझे एहसास जो दिल तक पहुँच जाओं दिला देना मुझे एहसास जो दिल तक पहुच जाओं यकीमानों तुम्हारी तालियां हिम्मत बढ़ाती हैं बहुत रोते हैं मगर दामन मेरा नम नहीं होता तेरी याद के परसने का कोई मौसम नहीं होता और दुश्मनों के बीच रहकर भी महफूज रहता हूँ मैं मेरी मा की दुआओं का सरकम नहीं होता मेरी मा की दुआओं का सरकम नहीं होता प्यार की हर दास्ता से बढ़ी ये तेरी महबत है मा दुनिया के हर पहरे से कड़ी ये तेरी हिफाज़त है मा और सारे सारे जग की दौलत से परे एसी तेरी बरकत है मा एसी तेरी बरकत है मा ढूब जाये साहिल भी समंदर में जो एसी तेरी चाहत है मा और इस अबसर पर मुझे अधर्ने गुरुवर ड़क्तर कुमार विश्वास जी का एक शेर यादारा है कि राम लिखा, रह्मान लिखा, ईसा रव सतनाम लिखा, राम लिखा, रह्मान लिखा, ईसा रव सतनाम लिखा, और जब होड मची एक शब्द में दुनिया लिखने की, जब होड मची एक शब्द में दुनिया लिखने की, सब ने सब कुछ लिख डाला, मैंने मा का नाम हुँगा जिस पर हमें निराशा लाचारी जिन्दगी हारी लगती है जिस पर हमें निराशा लाचारी जिन्दगी हारी लगती है मा के गले लगाने बर से वही बागडोरती प्यारी लगती है मा के मेरे लगाने पर से वही बागडो रती प्यारी लगती है और मा के होते आए यदि कोई वीराट मुश्किल भी मा खड़ी हो जाती हिमाले सी और सब दुशवारिया बौनी सी लगती है धन्यवाद जैहिंद जैवारत